अगर आप अफगानिस्तान की गलियों में ऐसे ठेले देखें जहां मिट्टी जैसे ढेले बिक रहे हों तो धोखा मत खाइए। ये सिर्फ मिट्टी नहीं, कुछ खास है। इन मिट्टी के बॉल्स के अंदर छुपे होते हैं रसीले अंगूर, जिन्हें महीनों पहले बड़े प्यार से स्टोर किया गया होता है। जैसे ही अंगूर का सीजन आता है, लोग ताजा तोड़े गए अंगूरों को भूसे और मिट्टी से बने गोल खोलों में पैक कर देते हैं। दो हिस्सों को जोड़कर मिट्टी से अच्छे से सील कर दिया जाता है, बिल्कुल जैसे नेचुरल पैकेजिंग। फिर इन्हें जमीन में दबा दिया जाता है, जहां मिट्टी का ठंडा तापमान इन्हें बिना फ्रिज के भी फ्रेश बनाए रखता है। जब सीजन निकल जाता है और मार्केट में अंगूर नहीं मिलते, तब इन्हें खोद कर निकाला जाता है और फिर से ठेलों पर लाकर अच्छे दामों में बेचा जाता है। इन खोलों को हल्के से तोड़ो और अंदर से वही जूसी फ्रेश अंगूर मिलते हैं, जैसे अभी खेत से आए हूं। ये देसी टेक्नोलॉजी अंगूरों को 6 महीने तक ताजा रखने में काम आती है। और सिर्फ अंगूर ही क्यों, कई और फल भी इसी जुगाड़ से लंबे टाइम तक संभाले जा सकते हैं। फ्रिज के बिना भी स्मार्ट स्टोर